बच्चों देखो, यहाँ तो डंपर है और डंपर के ऊपर अरे वाह, ये तो ट्रैक्टर की ट्रॉली लोड हुई है। बच्चों ये डंपर ट्रॉली को लेकर पता नहीं कहाँ जा रहा है। चलो बच्चों हम देखते हैं ये कहाँ जाएगा। चलो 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 चलो। अरे देखो बच्चों, ये डंपर, ओहो, ये तो ट्रैक्टर के पास आया है। लगता है इसकी ट्रॉली लाया है। चलो चलो बच्चों, हम इसकी ट्रॉली को जोड़ेंगे इस वाले ट्रैक्टर की ट्रॉली को। वाह! और देखो बच्चों, इसकी ड्राइविंग सीट पर तो ड्राइवर बैठा हुआ है। बहुत अच्छा। और ये देखो बच्चों, एक ट्रैक्टर यहाँ भी है और इसकी ड्राइविंग सीट पर भी ड्राइवर बैठा हुआ है। बहुत अच्छा। और ये देखो, एक ट्रैक्टर की ड्राइविंग सीट पर यहाँ पर भी ड्राइवर बैठा हुआ है। आज ये बच्चों तीनों ड्राइवर कहीं जाने वाले हैं। और ये देखो बच्चों, इसकी ट्रॉली है, इसको जोड़ देंगे और इस ट्रॉली को भी ट्रैक्टर में जोड़ देंगे। वाह! देखो बच्चों, सभी ड्राइवर ने अपने अपने ट्रैक्टर में ट्रॉलियाँ जोड़ रखी हैं। ये कहाँ जा रहे हैं? चलो बच्चों इनका पीछा करते हैं। अरे ये तो रुक गया बच्चों, कहाँ आया है? ओहो, ये तो देखो बच्चों, लकड़ियाँ हैं यहाँ पर तो बहुत सारी लकड़ियों के गट्ठर। चलो चलो बच्चों, ये लकड़ियों के गट्ठर लेने वाले हैं। चलो चलो, यहीं पर खड़ा कर लो और बच्चों इस ट्रॉली में लकड़ियों के गट्ठर लोड करेंगे। ये देखो बच्चों, वाह! ट्रॉली तो बच्चों भर गई है। चलो चलो ड्राइवर, अपने घर को लेकर जाओ लकड़ियाँ। जाओ जाओ, बहुत अच्छा। देखो बच्चों, अभी तो यहाँ पर लकड़ियाँ बाकी है। और ये देखो बच्चों, दूसरा ट्रैक्टर भी आ गया लकड़ियाँ लेने। वाह! चलो चलो बच्चों, हम इसमें भी लकड़ियों की गड्डी लोड कर देंगे। ये देखो बच्चों, यहाँ पर भी हमने लकड़ियों की गड्डी लोड कर दी है। चलो चलो ट्रैक्टर, तुम भी जाओ। बहुत बढ़िया। अभी तो बच्चों यहाँ पर कितनी लकड़ियों की गड्डी बाकी हैं? 1, 2। बच्चों 2 लकड़ियों की गड्डी बाकी हैं। लगता है और ट्रैक्टर आने वाला है। ओहो देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर आ गया। वाह! चलो चलो बच्चों, हम इसकी ट्रॉली में ये वाली लकड़ियों को लोड करेंगे। ये देखो, 1 और 2। देखो बच्चों, सारी लकड़ियाँ हमारी ख़त्म हो गई हैं क्योंकि सारे ट्रैक्टर लेकर चले गए हैं। और बच्चों ये वाला ड्राइवर भी अपनी ट्रॉली में लकड़ियों को ले जा रहा है। चलो चलो, तुम भी जाओ लेकर अपने घर। जाओ जाओ। देखो बच्चों, सभी ट्रैक्टर अपनी अपनी लकड़ियाँ लेकर चले गए हैं। आज की वीडियो में इतना ही बच्चों। बाय बाय।